श्री गणेशाय नमः। ओम श्री सरस्वत्यै नमः। ओम श्री सद्गुरुदेवाय नमः। आदरणीय भक्तजनों, सादर नमस्कार। आज हम आपको भगवान शंकर से क्षमा मांगने का स्तोत्र उसका पाठ करेंगे। शिव अपराध क्षमापन स्तोत्रम। इस पाठ में भगवान शंकर से बचपन से लेके बुढ़ापे तक के जो भी हमने अपराध किए हैं, पैदा होने से लेके मरण तक जो भी अपराध किए उसके लिए हम भगवान से क्षमा मांग रहे हैं। बोले शंकर भगवान की जय। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेन्द्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवं भवानी सहितं नमामि। साम्ब सदाशिवाय नमः। अथ शिव अपराध क्षमापन स्तोत्रम्। आदौ कर्म प्रसंगात् कलयति कलुषं मातृपुक्षो स्थितं मां विणमूर्ता मध्ये कथयति नितरां जाठरो जातभेदा यद्वेदे तत्र दुःखं व्यथयति नितरां शक्त एकेन युक्तं क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। अर्थ भी इसका साथ में आपको सुना देते हैं। पहले कर्म प्रसंग से किया हुआ पाप मुझे माता की कुक्ष में, माँ बाप के कोख में ला बिठाता है। फिर उस अपवित्र विष्ठा मूत्र के बीच जठराग्नि खूब सताती है। वहाँ जो जो दुख मुझे निरंतर व्यथित करते रहते हैं उन्हें कौन कह सकता है। हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव, हे शंभो, अब मेरा अपराध क्षमा करो। बाल्ये दुःखातिरेको मल्लित वपुः स्तन्यपाने पिपासा नो शक्तश्चेन्द्रियेभ्यो भवगुणजनिता जन्तव्यो मां दुदन्ति। नानारोगादि दुःख द्रुदनपवरसा शंकर न स्मरामि क्षन्तव्यो मे अपराध शिव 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 भो महादेव शंभो। बाल्यावस्था में दुख की अधिकता रहती थी। शरीर मलमूत्र से लिपटा रहता था और निरंतर स्तनपान की इच्छा बनी रहती थी। इंद्रियों में कोई कार्य करने की सामर्थ्य न थी। इस शिव जी की माया से उत्पन्न हुए समस्त जीव जंतु जैसे खटमल, जूं और पिस्सू वगैरह मुझे काटते रहते थे और नाना रोगों से, दुखों के कारण मैं रोता रहता था। उस समय भी मुझसे भगवान शंकर का स्मरण नहीं बन पाया है। इसलिए हे शिव, हे शिव, हे शंकर, महादेव शंभो, अब मेरा अपराध क्षमा करो, क्षमा करो। प्रोढ़ोऽहं यौवनस्थो विषय विषधरे पंचभिर्मम संधो दष्टो नष्टो विवेकः श्रुतधनयुतस्वादसौख्ये निस्सन्नः सेवी चिन्ताविहीनं मम हृदय महो मानन गर्वा हिरूढं क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। जब मैं युवावस्था में आकर प्रौढ़ हुआ तो 5 विषय रूपी सर्पों ने मेरे मर्मस्थलों में डसा। उन्होंने मेरे मर्मस्थलों में प्रहार किया, जिससे मेरा विवेक नष्ट हो गया और मैं धन, स्त्री और संतान के सुख भोगने में लग गया। उस समय भी आपके चिंतन को भूलकर मेरा हृदय बड़े बड़े घमंड से और अभिमान से भर गया। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव शंभो, यह अपराध भी मेरा क्षमा करो, क्षमा करो। वार्धक्ये चेन्द्रियाणां विगत गतिमति स्वाधि देवाधितापै पापे रोगेर्वियोगे स्तनय भसित वपुः प्रौढ़हीनं न च दीनं मिथ्या मोहाद् विलासितैर्भ्रमति मम मनो दुर्जटे ध्यान शून्यं क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। वृद्धावस्था में भी जब इंद्रियों की गति स्थिर हो गई, मन बुद्धि द्वारा मेरी बुद्धि मंद पड़ गई और आधिदैविक तापों, रोगों और वियोगों से शरीर जर्जर हो गया और मेरा मन मिथ्या मोह और
अभिलाष से दुर्बल और दीन होकर आप श्री महादेव जी का चिंतन करने से शून्य रहा और इसी भ्रम में रहा। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे शंभो, मेरा यह अपराध भी क्षमा करो। नो शक्यम स्मार्त कर्मम प्रतिपद गहन प्रत्यावाचाकुलाख्यम श्रोते वार्ता कथम मे द्विजकुल विहिते ब्रह्म मार्गे सुरारे नास्ता धर्मेर विचारः श्रवण मननयोग्यम निदिध्यासितव्यम क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। पद पद पर अति गहन प्रायश्चित्तों से व्याप्त होने के कारण, पश्चाताप से व्याप्त होने के कारण मुझसे तो स्मार्त कर्म भी, मुझे कोई गृहस्थ कर्म भी नहीं हो सकते हैं। जिसका द्विज कुल के लिए विहित है, जो कि द्विज कुल के लिए, ब्राह्मण कुल के लिए विहित है, उन ब्रह्म प्राप्ति के मार्ग स्वरूप स्रोत कर्मों का पूजा पाठ, श्रुतियों में जो कर्म होते हैं उनको स्रोत कर्म कहा जाता है। पूजा पाठ इत्यादि कर्म जो की बात क्या है, धर्म में आस्था नहीं है और श्रवण मनन और विषय में विचार ही नहीं होता। निधिध्यासन, ध्यान जिसको कहते हैं, भी कैसे किया जाए। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव शंभो, अब मेरा यह अपराध भी आप क्षमा करो। स्नात्वा प्रत्युष काले स्नपन विधि विधो नाहृतम गांगतोयम पूजार्थे वा कदाचित बहु तरगहनात् खंड बिल्ली धलानी नानीता पद्ममाला सरस विकसिता गंधपुष्पे त्वदर्थे क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। प्रातः काल स्नान करके आपका अभिषेक करने के लिए मैं गंगाजल लेकर प्रस्तुत नहीं हुआ, न कभी आपकी पूजा के लिए वन में बिल्वपत्र ही लाया और न आपके लिए तालाब में खिले हुए कमलों की माला तथा गंध पुष्प ही लाकर अर्पण किए। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव शंभो, अब मेरा यह अपराध भी आप क्षमा करो। दुग्धैर मद्भाज्य युक्तेर दधिशित सहित स्नापितं देवलिंगम नोलिप्तं चंदनाद्यै कनक विरचित पूजितं न प्रसूनै धूपं कर्पूर दीपेर विविधिर सयुतेर्नैव भक्षोपहारै क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। मधु, घृत, शहद, घी, दही और शर्करा युक्त दूध पंचामृत से मैंने आपके लिंग को स्नान कभी नहीं कराया। चंदन आदि से अनुलेपन नहीं किया। धतूरे के फूल, धूप, दीप, कपूर और नाना रसों से युक्त नैवेद्यों द्वारा पूजन भी कभी नहीं किया है। अतः हे शिव, हे शंकर, हे शंभो, हे शिव शंभो, मेरे इन अपराधों को भी क्षमा करो, क्षमा करो। यात्रा चित्ते शिवाख्यम प्रचुरतर धनम नैव दत्तम द्विजेभ्यो हव्यम ते लक्ष्य संख्येर हुत बहवदने नार्पितम बीज मंत्री नो तृप्तम गंगा तीरे व्रत जप नियमे रुद्र जापेर निवेदे क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। मैंने मन में शिव नामक आपका स्मरण करके ब्राह्मणों को प्रचुर धन नहीं दिया, न आपके 1,00,000 बीज मंत्रों का 1,00,000 बीज मंत्र द्वारा अग्नि में आहुतियाँ दी हैं, और न व्रत एवं जप के नियम से तथा रुद्र जाप और वेद विधि से गंगा तट पर कोई साधना नहीं की है। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव शंभो, अब मेरे इन अपराधों को भी आप क्षमा करो। सित्वा स्थाने सरोजे प्रणवमय मरुत कुंडले सूक्ष्म मार्गे शांते स्वांते प्रलीने प्रकटित भवे ज्योतिरूपे पराख्ये लिंगज्ञे ब्रह्मवाक्ये सकल नुगतम शंकरम न स्मरामि क्षन्तव्यो मे अपराधः शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। जिस सूक्ष्म मार्ग प्राप्य सहस्रदल कमल से मैं पहुँचकर प्राण समूह प्रणवनाद में लीन हो जाते
हैं। प्रणव ओम, ओम को प्रणव बोला जाता है और जहाँ जाकर वेद और वाक्यार्थ तथा तात्पर्य भूत पूर्ण या अभिभूत ज्योति रूप शांत परम तत्व में लीन हो जाता है, उस कमल में स्थित होकर मैं सर्वांतर्यामी कल्याणकारी आपका स्मरण नहीं करता हूँ। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव शंभो, अब मेरे इस अपराध को भी आप क्षमा करें। नग्नो निःसंग शुद्धिस्त्रिगुण विरहितो ध्वस्त मोहांधकारो ना सागरे न्यस्त दृष्टिर्विदित भवगुणो नैव दृष्टः क्वचित् उन्मन्यावस्थया त्वां विगत कलिमलं शंकरं न स्मरामि संतव्यो मे अपराधः। शिव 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 भो श्री महादेव शंभो। नग्न निसंग शुद्ध त्रिगुणातीत होकर मोहांधकार का ध्वंस कर तथा नासिकाग्र में दृष्टि स्थिर कर, नासिका के अग्रभाग में दृष्टि स्थित कर मैंने आप शंकर के गुणों को जानकर कभी आपका दर्शन नहीं किया और न उन्मनी अवस्था से कलिमल रहित आप कल्याण स्वरूप का स्मरण ही करता हूँ। अतः हे शिव, हे शिव, हे शंकर, हे महादेव शंभो, अब मेरे अपराधों को आप क्षमा करो। चंद्रोद्भासित शेखरे समर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पैर्भूषित कंठ कर्ण विवरे नेत्रोत्सवे स्वानरे दंति तत्प्रद सुंदरांबरधरे त्रैलोक्यसारे हरे मोक्षार्थे कुरुचित्र वृत्तिमखिलां मन्येस्तु किं कर्मभिः। चंद्रकला से जिनका ललाट प्रदेश भाषित हो रहा है, जो कंदर्प दर्पहारी हैं, गंगाधर हैं, कल्याण स्वरूप हैं, सर्पों से जिनके कंठ और कर्ण भूषित हैं, नेत्रों से अग्नि प्रकट हो रही है, हस्ति चर्म की जिनकी कंधा है, तथा जो त्रिलोकी के सार हैं, उन शिव में मोक्ष के लिए अपनी संपूर्ण चित्रवृत्तियों को लगा दें। और कर्मों से क्या प्रयोजन है? किम बाणेन धानेन बाजिकरिभिः प्राप्तेन राज्येन किम वा पुत्र कलत्र मित्र पशुभिर्देहेन गृहेन किम ज्ञात्वैव क्षणभंगुरं सदपि ते त्याज्यं मनो दूरतः स्वत्मार्थं गुरुवाक्य जो भज भज श्री पार्वती वल्लभाम। इस धन घोड़े हाथी और राज्यादि की प्राप्ति से क्या पुत्र स्त्री पशु देह और घर से क्या, इनको क्षणभंगुर जानकर हे मन दूर ही से त्याग दे। इनको सबको क्षणभंगुर जान करके दूर ही से त्याग दे और आत्मानुभव के लिए गुरु वचनानुसार पार्वती वल्लभ श्री शंकर का भजन करें। आयुर्नश्यति पश्यतां प्रतिदिनं याति क्षयं यौवनं प्रत्यायान्ति गता पुनर्न दिवसा कालो जगद्भक्षकः। लक्ष्मीस्तोयतरङ्गभङ्गतबला विद्युच्चलं जीवनं तस्मान्मां शरणागतं शरणदः त्वं रक्षाधुना रक्षाधुनाम्। देखते आयु नित्य नष्ट हो रही है, यौवन प्रतिदिन क्षीण हो रहा है, बीते हुए दिन फिर लौटकर नहीं आते हैं, काल संपूर्ण जगत को खा रहा है, लक्ष्मी जल की तरंग माला के समान चपल है, चंचल है, जीव बिजली के समान चंचल है। अतः मुझ शरणागत की हे शरणागत वत्सल शंकर अब रक्षा करो, रक्षा करो। कर चरण कृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयजं वा मानसं वापराधं विहितं वा सर्वमेतत् क्षमस्व। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो। हाथों से, पैरों से, वाणी से, शरीर से, कर्म से, करणों से, नेत्रों से अथवा मन से भी जो अपराध किए हों, वे विहित हों अथवा अभिहित, उन सबको हे करुणा सागर महादेव शंभो क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए। आपकी जय हो, जय हो, जय हो। बोले शंकर भगवान की जय। नमः पार्वती पतये हर हर शंभो। भगवते साम्ब सदाशिवाय नमः।